हेलो दोस्तों। कल मैं एक हार्ड ड्राइव लेके आया था M2 SSD वाला। तो चलिए उसको देखते हैं कि लैपटॉप में प्रॉपरली फिट होता है कि नहीं और काम करता है कि नहीं। चलिए ये काट चुका है, पता नहीं कुछ है या नहीं, आवाज़ तो हो रहा है। ओके, यहाँ से काट सकते हैं। चलिए हम लोगों का ये बॉक्स मिल गया। SN570 1 TB देख पा रहे हैं आप लोग। ये मेरा 6400 पड़ा है। ऐसे खुल चुका है, बस छोटा सा ये कुछ बुक है, पता नहीं ये कौन पड़ेगा, छोड़ो इसको। तो ये आ चुका है हम लोगों का हार्ड ड्राइव। अब इसको कैसे खोलते हैं? अच्छा ऐसे। अब इसको एक सही तरीके से समझ सकते हैं कि इसके अंदर कोई स्क्रैच लगा हुआ ही नहीं। नहीं, स्क्रैच तो एटलीस्ट नहीं लगा हुआ है। तो इसको देखना पड़ेगा अभी लैपटॉप में लगा के। चलिए देखते हैं लैपटॉप में लगा के कैसे काम कर रहा है। तो चलिए अभी मैं SR का स्टिकर उठाता हूँ, जो कि अभी लगभग 2 महीना हुआ है। तो उसका स्टिकर उठाने के लिए मैं ये एक हेयर ड्रायर यूज़ कर रहा हूँ। देखते हैं क्या होता है। चलिए देखते हैं क्या होता है। नहीं, ये नहीं हो पाया, प्रॉब्लम हो गया इसका, वॉइड हो गया ये। चलिए कोई बात नहीं, इसको पहले रबर या कुछ करके इसको घिसना पड़ेगा। आप देख पा रहे हैं कि प्लास्टिक अगर हेयर ड्रायर से भी उठाने का कोशिश करते भी हैं, फिर भी उठ नहीं रहा। हो सकता है मेरा और भी हीट करना ज़रूरी था, लेकिन जब मैं इसको उठा रहा था मुझे ऐसा फील नहीं हुआ था कि और भी थोड़ा उठाने का
गर्म करने का ज़रूरत था, इजीली उठ गया है। लेकिन फिर भी क्या आप लोग अगर ट्राई करना चाहेंगे तो ट्राई कर सकते हैं, लेकिन डाउट है कि शायद ये नहीं उठेगा। खैर, तो स्टिकर उठाने वाला पार्ट कंप्लीट हो गया। अभी चलिए इसको खोलते हैं और देखते हैं क्या होता है। इसको हम लोग खोलने वाले हैं, देखते हैं। दस, अभी क्या है कि 10 खुल चुका है। अभी हम लोग इसको खोलने वाले हैं। तो पहले देखना पड़ेगा कहाँ से थोड़ा इजी होगा। बाप रे, बहुत टाइट है, बहुत टाइट है। टाइम लगेगा थोड़ा, लेकिन आराम से खोलना है। चलिए, लेफ्ट साइड खुल गया है। बहुत टाइट है, बहुत टाइट है। दो साइड खुल चुका है, पता नहीं आप लोग देख पा रहे हैं। दो साइड खुल चुका है, पर यहाँ से ये नहीं खुल रहा है, दाग हो जा रहा है। ऐसे लोहा नहीं टच किया जा सकता। इस साइड वाला आराम से खुल गया है, ये वाला आराम से खुल चुका है। अब इस साइड वाला नहीं खुल रहा है। बहुत ही टाइट है पीछे वाला, ऐसा क्यों? स्क्रू है एक्स्ट्रा, सब तो खोल चुका हूँ। 10 ही स्क्रू होता है, सब खुल चुका है। यहाँ इसके अंदर भी नहीं रह सकता। तब तो ठीक ही है, कुछ ज़्यादा ही हो रहा है। पेशेंस रखना पड़ेगा, नहीं तो गया। यहाँ पे एक है, ये जगह पे इतना अटक क्यों रहा है भाई? इतना अटक क्यों रहा है? ये सब पूरा खुल चुका है। कुछ टूटा? नहीं टूटा, शायद नहीं टूटा, लेकिन क्लिप बहुत सख्त है, बहुत ही सख्त है। चलिए, खुल गया है। इसको मैं अभी एक साइड पे रखता हूँ। अभी क्या करना पड़ेगा? एक ही रैम है, मस्त है। अच्छा, यहाँ पे एक स्क्रू दिया हुआ है, तो मैं जस्ट इसको प्लग इन कर सकता हूँ। ये रहा मेरा SSD। इसको पहले खोलना पड़ेगा। बैटरी और खोला नहीं मैं, ठीक है।
एंट्री पे ही मैं डाल रहा हूँ, तो देखता हूँ। थोड़ा टेंशन हो भी रहा है, होना नहीं चाहिए लेकिन नया है तो इसलिए, और सील भी काट लिया तो अच्छा, ये हो गया है। एक रैम भी लगाना पड़ेगा, जल्दी जल्दी देखना पड़ेगा एक रैम। तो चलो इसको क्लोज करते हैं। अच्छा, ऑन हुआ है। अच्छा, लिनक्स में घुसता हूँ। आप लोग तो देख नहीं पाएंगे अभी, फिर भी मैं अच्छा देखता हूँ। यहाँ से कुछ दिख रहा है? बस इससे ज़्यादा नहीं कर पाऊँगा। माय कंप्यूटर में जाओ, यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा स्टोरेज नहीं दिख रहा है। अच्छा, यहाँ पे हाँ 2 दिख रहा है। 931 GB 931 GB दिख रहा है, काम कर रहा है। तो मैं अभी ढक्कन को क्लोज कर सकता हूँ। इसको मैं शट डाउन करता हूँ। चलो शट डाउन कर लेता हूँ। शट डाउन, ठीक है, तो फिर काम कर गया।